Once again, I am welcome you all in this problem solving session. I hope you are getting my screen. Anyone can confirm me? Okay, thank you so much. So you have any doubt from this, anything? Because the little topic are there, small topic are there, and easy topic are there. So you have any doubt, so you can ask me. And we have one more announcement that your notes are available on your login. I mean, when you go on login, you find all the notes, because management provide you all the notes day by day, class by class. When you should log in this thing, you find here all the notes, live notes on data science classes. So you can find these notes over here. All right. So no, and using these notes, you can download these notes or you can view these notes. Okay, you can click this one. So you can see whatever we PDF created over here, it is over here. All right, you can download this one. That's better. Okay, so anyone with your query is most welcome. No, dear, actually, we have to focus the topic by topic. Right? Actually, sir, I joined 2 months back. All right, all right. Okay. Actually, I have covered the most of the things, so I have doubts in precision and recall matrix. Precision, okay, on confusion matrix, is it? Yes, sir. I will. Can you tell me with a short example where we have to use precision and where we have to recall? So actually, see, Arvind Kumar, what I'm trying to say, better you put everything topic by topic, because the rest of the student not bonafide this one. Okay, that's my request to you. Okay. On which classification you apply this one, precision and recall? Sir, actually my database was imbalanced database. Hmm. Okay, so I was getting like false positive was getting higher. So I saw in a video teacher was saying that if false positive is getting higher, you have to go for the precision matrix. Precision score, precision score, not matrix. Okay. So first of all, please all of you keep advice to mute yourself. All of you advice to mute yourself. Okay, so first of all, do one thing. What's your name? Good name, Arvind Kumar. Try to balance the data set, first of all. Okay, and sometimes it is not possible to balance the data set, and it is not available over the UCI, over the Kaggle. So first on, we have to try to check this is balance or imbalance. Then after, we try to find, first of all, precision. And precision, what we have? Can you tell me what is the formula of precision? So what is the maximum value of precision? Can you tell me? Means I have the data set one class to out of 1000, like 90% data was from class A and 10% data was from class B. No, that's good. But if you want to increase the precision, is it? Because the maximum value of precision is 1. Okay. And the minimum value is 0. So your main focus should be how to increase the precision. So the formula is precision is true positive upon true positive plus false positive. Okay. So what we are going to do here, you have to reduce the false positive, the first thing. So what is false positive? What is false positive? False positive means I have a true database, but my classifier is classifying it as a false. No, you are not up to mark. See, if you have any patient, diabetic patient, okay? So first one, the false positive says the person is not diabetic, but your model says you are diabetic. Actually, it is 0, but predicted it is a 1. So in that case, it is a false positive. So you have to reduce the false positive first of all,
Okay, once you have reduced the false positive, automatically your what we say the score is going to the high, precision goes to the high. The first case, and this is also known as a type 1 error. Okay, so type 1 when reduced, so automatically your score will be improved. And in the case of recall, what is the equation of recall? What is the formula of recall? Go to first formula. Very good. So what is a false negative? False negative, I would say with the example means I have a data set where the my model is saying that it's not a spam, but it's actually by the classifier is saying that it's a spam data. I think you're a little bit confused. It is a ones which is predicted as zero. It is a ones, actual ones predicted as a zero. Yes. Okay, actual ones which is predicted as zero. Okay, so let me do one thing because you are getting my screen. Okay, now so I have my pen. This pen is working over here. Okay, so I have to open the Google first of all. Wait, what I'm actually I want to draw the thing on pen. Okay, so let's suppose this is my matrix. Okay, first of all, the formula is matters. Okay, so what happened? This is the actual one, 0 and 1. All participants maybe not understand because this is a thing which is very far away from the, and this is a predicted one. Okay, this is a thing means actual, and this is thing which is you have predicted. Okay, actual means this one, and predicted means this one. All right, so how many 0 predicted as 0? That is up to here. That is known as true positive. Sorry, it is known as true negative. How many zeros, true negative, and how many ones, true positive. Always data is print in this form, 0101. So keep in mind, what is your zero? First of all, you have to decide using label encoder or something else technique. Okay, what is your zeros? So true negative, true positive. Okay, I'm just opening the confusion matrix, that's better. Okay, that's better so that you can get the clear picture. Check this one. Open image in new tab. Now we can argument now. Okay, how many 0? No means 0. 1, 0, 1. True negative, true positive, false positive, false negative. Is it clear? This is known as your precision, where the formula says TP upon TP plus FP. So you have to reduce the FP. So once the FP is goes down, so what happened? It is automatically comes as a 1. Let's suppose on this page, if you have 100 upon, sorry, this is 100 upon 100 plus 75. 100, because true positive number is 100. Plus 75. So once you reduce this one, which one? This section, which is our false positive. So this ratio comes on automatically 1. And believe me, precision 1 is a very hard to achieve, but it is very good score. If you achieve precision 0.8, so it is much better. And similarly, in the case of recall, what the formula we have recall? True positive upon false negative. Similarly, you have to lower down this one. Okay, so there are various techniques, just like you, if you do the feature selection, you know feature selection? Yes, sir. If you do the feature scaling. Yes. So by this way, you can lowering down this one. Once you're false negative, false positive, lowering down, automatically your model is going to be good. Because we have to increase the thing over here on this diagonal. And here on cross diagonal, always 0, 0 recommended. Got it? So next participant can ask a question. Thank you, sir. Thank you, dear. Hello. Who is this? Yes, Shivangi. How are you? Fine, sir. Yes, please. I am going to ask you a very basic question. But yeah. Very new to Python and. Mm-hmm. Yesterday, sir, aapki class mein, हाँ हाँ
आपने दो चार फॉर्मूलाज बताए थे. हाँ हाँ पहला आपने बताया था इंटीजर से स्टार्ट किया था. आप अपना अगर स्क्रीन शेयर करोगे तो मैं आपको अच्छे से बता पाऊंगा. अगर यू कैन शेयर योर स्क्रीन सो आई कैन बेटर हैंडल यू. ओके आप लैपटॉप से कनेक्ट हैं मोबाइल से कनेक्ट हैं? अच्छा हाँ तो बोलिए कोई बात नहीं. ठीक है देन उसके बाद उसमें मतलब फ्लोटिंग व्यू मेन कहना है कि जो क्वेश्चन नंबर सेकंड आपने शुरू किया था जी जी उसमें आपने स्टार्टिंग फ्लोट से किया था. जैसे 5 वाला क्वेश्चन था. हां हां टीचर से स्टार्ट किया फिर फ्लोट फिर फ्लोट फोर्थ में यहां समझिए कि 3.1 वैल्यू है इसलिए आपने यहां पे फ्लोट किया. मैं क्या अपनी स्क्रीन खोलूं? मैं अपना प्रोग्राम खोलूं ना आपको अच्छे से बता पाऊंगा. ठीक है ना मैं काम करता हूं मैं प्रोग्राम खोलता हूं. ठीक है ना तो मैं आपको अच्छे से हैंडल कर पाऊंगा. प्लीज वेट माय टर्मिनल इज ओपनिंग. मेरा ये Ubuntu सॉफ्टवेयर है सो आई हैव टू यूज द कमांड प्रॉम्प्ट ओवर हियर बट नो प्रॉब्लम. इधर यूज द विंडोज और Ubuntu सो इन बोथ केस यू कैन यूज Jupyter नोटबुक. हाँ जी अब बताइए. पहला क्वेश्चन पहला प्रोग्राम ये था हमारा. पहले प्रोग्राम में आपने इंटीजर से फ्लोट ये वैल्यू आपने फ्लोट से स्ट्रिंग ये वैल्यू आपने पुट कराया. ठीक है यहां तो मैं समझ गई कि इंटीजर आपने यूज किया क्योंकि नंबर से. फ्लोट यूज किया क्योंकि पॉइंट में लेना मतलब पॉइंट में उसको ठीक है मान ऑलरेडी फ्लोट में होता है और कोड में हम स्ट्रिंग का इसलिए यूज किया क्योंकि इसमें यूनिकोड मतलब ठीक है ठीक है ठीक है. Am I right, sir? Yeah, definitely. और जब उसका second question आपने किया, जी, P2. मुझे बस ये basic जानना है कि आपने यहाँ पे floating से start क्यों किया? ये इसके लिए actually what happening here? First of all, I get the error over here. Yeah. मैंने इसलिए किया क्योंकि आप triangle की side enter कर रहे हैं. Triangle की side किसी में भी हो सकती है. क्योंकि मैंने यहाँ ना mistake की थी ये वाली. मैं asterisk operator. हाँ क्योंकि अब लेट्स सपोज समवन एंटर 3.4 ओके एंड यू आर कास्टिंग द डेटा इन इंटीजर सो इंस्टेड ऑफ 3.4 इट विल कैच ओनली 3. ओके समझ गए मतलब यहां पे आपने जैसे यहां पे 5 लिया 6 लिया 7 लिया यहां पे 5.2 अगर मैं ले हूं 6 मैं हां मैं आपको जरा सा दिखाऊं थोड़ा सा है ना मैं आपको दिखाता हूं वेरी इक्वल टू इफ आई टेक इंटीजर ऑफ इनपुट बिकॉज़ ये चीज ना प्रैक्टिकली समझो कि जब कोई चीज जब हाँ हाँ जब कोई चीज फ्लोट में होती है जब कोई चीज फ्लोट में होती है हम उसे इंटीजर लेंगे तो उसका डेटा लॉस होता है. कैसे होता है? एंटर द नंबर देन आई प्रिंट द वैर डायरेक्टली. ओके मैं यहाँ पे ले रहा हूँ नंबर और उसे इंटीजर में कन्वर्ट कर रहा हूँ. दिस इज ए पार्सिंग दिस इज नोन एज पार्सिंग और डेटा कन्वर्जन. मैं लिया 3.4 क्यों इनपुट दे रहा है देखा ना दिक्कत आई 3.4 में दिक्कत आई. ओके अब मैं क्या काम कर रहा हूँ फ्लोट ले रहा हूँ 3.4 ओके एंड वन मोर थिंग बेटर एग्जांपल इफ यू हैव ओनली द वैल्यू लेट्स सपोज आई हैव एक्स इक्वल टू 3.4 3.5 एंड वाई इक्वल टू इंट ऑफ एक्स नाउ चेक द वाई. चेक दिस इज अ प्रॉब्लम. आपने 3.5 इनिशियलाइज कराया आपने कास्ट कर लिया उसे. अब कास्ट होने के बाद जो 0.5 है ये लॉस हो जाएगा. सो व्हेनेवर यू हैव अ जनरल इनपुट सो कीप ट्राई टू टेक इनपुट इन द फ्लोट वेरिएबल बिकॉज़ समटाइम्स द फ्लोट कैन बी वैल्यू ऑफ फ्लोट आई मीन फ्रैक्शनल पार्ट. ऑलराइट
दैट्स अ रीजन. थैंक यू डियर. नहीं नहीं आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आप मुझे मेल कर सकते हैं. डू नॉट वेट फॉर क्वेरी सेशन प्रॉब्लम सेशन. यू हैव ईमेल आईडी सो यू कैन मेल ऑन दिस. नहीं देखिए आप देखिए बहुत सारे लोग होते हैं तो अच्छी बात है, हमें टीम वर्क करना है. कुछ लोग आगे तक पढ़ गए हैं तो मुझे एक एक टॉपिक पकड़ के तब क्वेश्चन सॉल्व करना. नहीं हम इसीलिए आपको ए बी सी डी से जेड तक सिखाएंगे. परेशान बिल्कुल मत होइए, ठीक है ना. बस सब सबको साथ मिलकर चलना है ना. टीचर को सबसे दिक्कत होती है सबको साथ लेके चलना, क्योंकि कुछ लोग ज़्यादा हैं. अभी एक स्टूडेंट ने पूछा कन्फ्यूजन मैट्रिक्स का, जो कि अभी से 15 से 20 दिन बाद आएगा टॉपिक, है ना. बट वो तो आपको नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है. देखिए हर इंसान की लर्निंग स्टेज होती है, बेसिक से स्टार्ट करता है. वो लोग पहले स्टार्ट कर चुके, आप स्टार्ट करते हैं. कल को आप 10 दिन बाद आप भी उनके साथ हो जाओगे, है ना. तो ऐसा नहीं सोचना. नहीं कल ही अपलोड हुआ है, कल ये बनाया सिस्टम. बिल्कुल चला चला के देखिए, बिल्कुल आप चलाइए, रिकॉर्डिंग देखिए. आई एम हेयर टू सॉल्व योर थिंग, बट प्लीज आस्क द करंट टॉपिक, नॉट द फॉरवर्ड टॉपिक. ओके, बिकॉज बाकी लोगों को समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना. बाकी आप लोग सब इंटेलिजेंट हुई, ठीक है ना. दी नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ एनीवन डोंट हैव द क्वेश्चन, सो वी आर ओनली हेयर फॉर सॉल्विंग, नॉट फॉर टीचिंग. शुभांशु चतुर्वेदी जी, यस और नॉट. मोहम्मद अनस, शुभांशु, नो. ओके थैंक यू मोहम्मद अनस. एनी क्वेरी? ओके गणेश अलवाज, सारे नोट्स अवेलेबल हो गए हैं. ऑल द नोट्स आर अवेलेबल ऑन द लॉगिन, व्हेन यू लॉग इन दिस वन. ओके व्हेन यू लॉग इन सो नोट्स यू विल फाइंड ओवर हियर. आपको नोट्स डेली डेली मिल जाएंगे. मैंने मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट की थी कि बच्चों को नोट्स प्रोवाइड किया जाए, दे फील वेरी प्रॉब्लमेटिक थिंग. सो जो भी मैंने अब तक पढ़ा है वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे अवेलेबल हो गई हैं. आप जैसे खोलेंगे अपने लॉगिन में आपको मॉड्यूल दिख जाएगा, आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं. आई थिंक डाउनलोड फैसिलिटी इज अवेलेबल. यस प्लीज सुधांशु. यस प्लीज सुधांशु. सर कुछ दिन पहले मैं आपको एक इनवर्स ट्रांसफॉर्म के ऊपर एक क्वेश्चन पूछ रहा था सर. जैसे कि मैंने कि एक फीचर को या एक वेरिएबल को ऑलरेडी कन्वर्ट कर दिया था एंड आपने बोला था कि आप उसको इनवर्स ट्रांसफॉर्म करो, तो सेम वे में मैं वही कर रहा था लेकिन वो मेरा हो नहीं रहा था. जैसे कि मान लो मैंने लेबल एनकोड. दो मिनट रुको, मैं आपको करके दिखा देता हूँ, सारी समस्या सॉल्व हो जाएगी. दो मिनट रुको, है ना. चलो हैंड टू हैंड करके दिखाते हैं. मैंने एक फ्रूट की लिस्ट ली, FRUITS. आपको एरर आ रही है ना, एप्पल बनाना एंड देन मैंगो. ऑलराइट ओके, मैंने तीन फ्रूट्स लिए. ओके अब मुझे लेबल एनकोडर करना है. जो लोग यहाँ पे हैं उन्हें पता होना चाहिए, दे शुड नो व्हाट इज लेबल एनकोडर. बेसिकली लेबल एनकोडर यूज टू कन्वर्ट दीज लेबल इनटू न्यूमेरिक फॉर्मेट, बिकॉज मशीन ओनली रीड एल्गोरिथम ओनली रीड द न्यूमेरिक वन. ऑलराइट सो व्हाट आई डू फ्रॉम स्केलर्न लर्न डॉट प्री प्रोसेसिंग. SQLearn पैकेज होता है, ठीक है ना. SQLearn पैकेज विच कंटेन द मैनुअल एल्गोरिथम रिलेटेड समथिंग प्रोसेसिंग इंपोर्ट लेबल एनकोडर. ऑलराइट नाउ व्हाट वी डू, आई टेक द आउटपुट. फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम इनिशियलाइजिंग LE फॉर लेबल एनकोडर इट्स कंस्ट्रक्टर, देन आउटकम equal to LE dot fit transform. Transform, then I pass over here the list of fruits. Okay, so what I have an outcome 012, because first it arrange the data in ABCD order, then do assign the indexing from 0. Now I want to know what is 1. ये तो पूछा जा रहा है सुधांशु, 1 किसके लिए स्टैंड हो रहा है? Yes sir. Okay, so what I do, I again take any of variable or you don't take any variable, LE dot inverse transform. Inverse means जो मैंने fit transform में किया है उसको regain करने के लिए मैं उस चीज को रख दूंगा यहाँ पे 1. Okay. This will give me, this will issue some warning. So that is not up to marks.
सो इट शोज द बन स्टैंड फॉर द बनाना. ये अगर सर एक फीचर के ऊपर किए हैं या एक वेरिएबल पे किए हैं तो दिखा रहा है. मेरे डेटा सेट में बहुत सारे नहीं, मल्टीपल वेरिएबल सपोर्ट नहीं करता है. आपको एक एक करके ही लेवल एनकोडर से करना पड़ेगा. नहीं नहीं सर, जैसे कि मैंने बहुत सारे वेरिएबल थे और बहुत वो सारे कैटेगरिकल वेरिएबल थे, मैंने उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया. जब मैं उसका पाई चार्ट कर रहा था तो मुझे 0 1 2 3 आ रहा था, तो मैं सोचा कि 0 क्या है आखिर में, जीरो क्या था इसके अंदर जिसके लिए ये रिप्रेजेंट किया. जब मैं सेम इसी मेथड में कर रहा हूं, मेरा एक डेटा सेट है पूरा, उसके अंदर मैं जैसे कि आपने यहां दिया है ना, तो मैंने भी किया था कि le dot inverse transform एंड जहां आपने 1 लिखा है वहां पे मैंने लिखा डेटा एंड आप कॉलम कंटेंट. आप ये पूरा पास कर दो, ये पूरा यहां पे है ना, आप पूरा पास कर दो, आउटकम पास कर दो, आ जाएगा पूरा पूरा जो जो इसने ट्रांसफॉर्म किया पूरा पूरा आ जाएगा. हाँ, मेरा नहीं आ रहा था. तो बेटा आप एक काम करो, अब मैं आपसे ये बोलूंगा कि मेरे काम करो, जो मेरे ईमेल आईडी है ना उस पे आप ये चीज मेल कर दो कि ये डेटा सेट है, ये प्रॉब्लम है, मैं अपने में चला के उसकी पीडीएफ बनाकर आपको भेज दूंगा. ईमेल आईडी मेरी आपके पास नहीं है? है ना, उस पे कर दो. सबसे बढ़िया तरीका यही रहेगा, क्योंकि ना इमेजिनेशन पे बेस मैं नहीं बता पाऊंगा. हाँ, मुझे जो लगा वो मैंने आपको बताया. अब जो डेटा सेट होता है ना, सब अच्छा एक चीज और करना, जब आप इन फिट ट्रांसफॉर्म करो ना, उसमें से नल रिमूव कर देना, ड्रॉप एन ए कर देना पहले, है ना. ड्रॉप एन ए मींस इन द पैंडास में होता है. जी जी तो उसे रिप्लेस करो मीडियन वैल्यू से या डिफॉल्ट वैल्यू से. अगर स्ट्रिंग केस जैसे फ्रूट्स है, अब फ्रूट्स में नल है तो क्या करोगे, तो डिफॉल्ट फ्रूट रख दो या फ्रूट रख दो. जब नहीं है तो रिमूव करने में ज़्यादा दिक्कत आएगी. और कोई न्यूमेरिक वैल्यू है तो उसे हम मीडियन वैल्यू से रिप्लेस कर सकते हैं. देखो अब एक या तो आप रिमूव करो या फिर रिप्लेस करो, दो ही ऑप्शन है, इन बिटवीन कोई ऑप्शन नहीं है. आपके दिमाग में कोई तीसरा ऑप्शन है तो बताओ मुझे आप. या तो रिमूव करो नल ऑप्शन को या फिर रिप्लेस करो मीडियन वैल्यू से उसकी. हाँ, ये देख लेना आपके एक्यूरेसी स्कोर ना गड़बड़ा है ना. अगर आप जैसे आप मीडियन वैल्यू से रिप्लेस कर रहे हो तो एक्यूरेसी स्कोर क्या आ रहा है, और रिमूव कर रहे हो तो क्या आ रहा है. हमें मॉडल वो बनाना है जिसका एक्यूरेसी स्कोर हाई हो. अगर सर मान लो मेरा एक ऐसा डेटा सेट है जिसमें मुझे सिर्फ कुछ प्रेडिक्शन नहीं करना है, मुझे एक सब्जेक्टिव इन द सेंस कि मुझे एक डिस्क्रिप्टिव काइंड ऑफ एनालिसिस करना है, तो मैं क्या-क्या दिखा सकता हूं. मतलब कि अभी मैं रिसेंटली एक आईपीएल डेटा पे भी काम कर रहा था, तो उसमें डिस्क्रिप्ट मेरे अगर मैं मेरे को बोलोगे तो मैं एक छोटा अमाउंट में ही दिखा सकता हूं इसका विजुलाइजेशन जो चीज है. लेकिन अगर उसके अलावा अगर किसी को हम विजुलाइजेशन के ऊपर बात कर रहे हैं तो हम अपनी तरफ से और एक्स्ट्रा चीज कैसे डेटा में से क्या-क्या निकालें. जब मैंने कैगल पे रेफर किया तो मैंने देखा कि वो बंदा ईयर का जो कॉलम है, मैं ईयर का कॉलम देख रहा हूँ अगर, तो मुझे ज्यादा कुछ खास विजुलाइजेशन कैसे करूँ. मुझे वो थोड़ा सा वो बंदे ने क्या किया था कि लास्ट का जो ईयर है बस उसको कैप्चर करके उसका एक अलग फीचर बना के उसका प्रेजेंटेशन कर रहा है, तो मैं उसका विजुलाइजेशन दिखा रहा है. तो टाइम सीरीज में आ जाओ ना, आप टाइम सीरीज में आ जाओ. जो पैंडास में आप डिफॉल्ट ग्राफ बनाते हो लाइन कार्ड, पैंडास का इनबिल्ट विजुलाइजेशन होता है, वेरी गुड होता है. कोई से आपको ना सीबोर्न की जरूरत है ना मैटप्लॉटलिब की जरूरत है. आप टाइम सीरीज उठा के उसमें कर देख लो, उसमें रीमा से रीमा लगा लो. टाइम सीरीज क्या होती है? द बिहेवियर ऑफ डेटा व्हेन चेंज विद द टाइम नोन एज द टाइम सीरीज एनालिसिस. ओके, तो आपका जो आईपीएल जो भी है, हो सकता है उसने उस टाइम जब टाइम सीरीज होता है तो एक कॉलम को मुझे हमेशा जितना ईयर कॉलम होता है वो एक्स एक्सिस पे आता है, हो सकता है उसने टाइम सीरीज को एक्स एक्सिस पे लेके तभी डेटा का फीचर बना दिया हो. फीचर जब एक्स बन गया तो मेरा टाइम सीरीज में आ गया, उससे देखे बिहेवियर लगा दिया उसने. तो टाइम सीरीज इज आल्सो इंपॉर्टेंट पार्ट व्हेन यू हैव टू योर डेटा इज डिपेंडेंट ऑन टाइम. ऑलराइट,
तो ये हो सकता है कि आप टाइम सीरीज लगा दो उस पर, अरिमा सरिमा मॉडल लगा दो. डन, थैंक यू सो मच डियर. एनी मोर क्वेश्चंस? थैंक यू डियर. सो आई एम गोइंग टू फिनिश सेशन इफ डोंट हैव एनी क्वेश्चन. ओके, नोट्स आर अवेलेबल ऑन द लॉग इन. सौविक बनर्जी, एनी क्वेश्चन? Okay guys, so thank you for being here. I'm just finishing the session. Sir, kuch aapki taraf se aisa koi loop ke bare mein thoda detailed aisa hai kya ki kahin main loop ke bare mein thoda sa thoda matlab pick up wala loop for loop if loop karke hai isme main thoda sa tough level mein thoda sa seekhna chahta tha. Tough level pe ha abhi na actually mein kya hoga ki फॉर अभी स्टार्ट नहीं किया है. फॉर में मैं भी बहुत अच्छे प्रोग्राम कराऊंगा तुम्हें, है ना. तो फॉर्म अब मैं होमवर्क देना शुरू करूंगा क्योंकि ना मुझे वो मिल गया है, डाउनलोडेबल फैसिलिटी मिल गई है. आप होमवर्क करिए, बहुत अच्छे प्रोग्राम मेरे पास, होमवर्क करिए, है ना, उसे सबमिट कीजिए मेल आईडी पे, दैट इज़ बेटर. ओके, तो कि मैं चेक भी कर लूँगा और फॉर इफ को प्रैक्टिस हो जाएगा. अच्छा, पाइथन के प्रोग्राम स्टार्टिंग में ईजी होते हैं क्योंकि जब तक फॉर इफ वेरिएबल ऑपरेटर चल रहा है, लेकिन जब अभी आप फॉर आएगा, वाइल आएगा, ब्रेक कंटिन्यू, अब जब से मर्ज होनी शुरू होंगी ना, तब थोड़े कॉम्प्लिकेट होंगे, तब तुम्हें और मजा आएगा कि कहाँ पे क्या हो रहा है. फिर स्ट्रिंग आ जाएगी, स्ट्रिंग के फीचर होंगे, स्ट्रिंग को स्प्लिट करना, स्ट्रिंग में पैटर्न निकालना, स्ट्रिंग में रेगुलर एक्सप्रेशन चेक करना, वो ऑल दीज थिंग्स आई विल कवर इन माई पाइथन. ओके, मैं पाइथन पे इसलिए फोकस कर रहा हूँ कि अगर आप पाइथन में अच्छे हो गए आपको डेटा साइंस में दिक्कत नहीं आएगी. अगर पाइथन में अच्छे नहीं हो तो वहाँ दिक्कत आएगी थोड़ी सी, है ना. थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच. आई एम फिनिशिंग सेशन. थैंक यू सो मच. गणेश, एनी क्वेश्चन? सर, यस प्लीज. हेलो, आपने जो होमवर्क दिया था क्या आपके मेल आईडी में सेंड करूँ? हाँ, आप मुझे मेल आईडी सेंड कर दीजिएगा. आप तो अब नोट्स भी डाउनलोड हो गए, आप यूज कर सकते हैं उसका. ठीक है जी जी जी. माय माइक इज नॉट एक्टिव. आईपीवाईएनबी फाइल सेंड कर, बेटर पीडीएफ मैं अपने मोबाइल में चेक कर लूंगा, है ना. ठीक, यस गणेश. ओके ओके ओके, थैंक यू गणेश. मेल मी ऑन दैट, आई विल सॉर्ट आउट. थैंक यू सो मच डियर, हैव अ नाइस डे.